लेकिन आज हम बनाए हैं कढ़ी। जी हाँ, जिसके लिए 1 कप बेसन, 1 पाव दही, 2 लहसुन अदरक की पेस्ट के वो, और ये हल्दी, मिर्चें, गरम मसाला और ये 1 प्याज। अभी हम बताते हैं कैसे बनाना है इसको। अब हम पकौड़ों के लिए बेसन घोल लेते हैं। ये देखिए, हमने दो कटोरी बेसन लिया है। ठीक है, ये 2 कटोरी बेसन। इसमें हम थोड़ा नमक और मिर्चें, मैं ज़्यादा कुछ नहीं डालती हूँ इसमें कि वो बस। अब हम इसको घोल लेंगे, घोल के रख देंगे तो ये खुद ब खुद इसके पकौड़े जो हैं नरम बनेंगे, क्योंकि पहले से घोल के रख दें तो ज़्यादा अच्छा, ताकि ये यकजान हो जाए। ना इसको पतला करना है ज़्यादा, ना इसको काटना, नॉर्मल अंदाज में घोलना। मैं तो हाथ से ही करती हूँ, ये लोग चमचे से और बीटर की मदद से करते हैं, लेकिन मैं हाथ से ही करती हूँ। ये हमने घोल लिया है, इसमें थोड़ा सा पानी डाल के ये इसमें हाथ साफ, ये घुल गया। ठीक है, इसको हम अब ढक के रखते हैं। ये पकौड़ों का बैटर तैयार हो गया, इसको हम जो है ढक के रख देंगे। हमने बेसन और दही को इसमें डाल के अब इसके हम ये सब फेंटेंगे, ताकि इसकी गुठलियाँ निकल जाएं, दही और ये यकजान हो जाए। जी हाँ, बेसन हमने थोड़ा ज़्यादा नहीं लिया, जितना दही था 1 पाव इतना ही बेसन लिया है, बल्कि उससे थोड़ा सा कम ही लिया है। देखें, ये देखें, अब ये बिल्कुल गुंद गया है। इसमें 1 प्याला ये हम पानी डाल के इसको और करेंगे थोड़ा सा। जी हाँ, ये इसको हम ये गुठलियाँ मिलाएंगे, ताकि ये जब हम चढ़ाएं चूल्हे पर तो ये गुठलियाँ ना बने। पहले हमने इसको यकजान करना है, बिल्कुल यकजान हो जाए बिल्कुल। ये देखें, गुठलियाँ हैं, ये बिल्कुल गुठलियाँ मिला लें, बिल्कुल इसको ख़त्म करना है गुठलियों को। देख रहे हैं आप, बिल्कुल ये गुठलियाँ ख़त्म हो गई हैं इसमें। अब इसमें हम जो हैं 3 गिलास पानी डालेंगे। अब ये हम इसको इस तरह पहले मिलाएंगे, ताकि मसाला जो है यकजान इसमें मिल जाए। अब इसको हम चूल्हे पर चढ़ा देंगे, और इसकी आँच थोड़ी तेज़ रखेंगे, थोड़ी सी बढ़ती रखेंगे, ताकि ये जल्दी से इसमें उबाल आए। तो जब तक उबाल नहीं आता तब हम चलाते रहेंगे, हल्के हल्के चलाते रहेंगे। हम अपनी कढ़ी की तरफ आते हैं। ये देखिए, अभी इसमें उबाल नहीं आया, तो इसमें उबाला जाएगा तो इसको हम गैस कर देंगे। ये देखें, 10 मिनट हो गए हैं इसको चढ़े हुए, और इसमें देखें ऊपर छाग आ रहे हैं। अब ये बिल्कुल मैच हो गया है। इसको हम तकरीबन अब 1 घंटा पकाना है, तो ऊपर आएगा, उबाल आएगा। अब 1 घंटा में इसको मज़ीद और पकाना है, ताकि ये आधी हो जाए, पक के आधी हो जाए। ठीक है, ये देखें इसमें उबाल आ रहा है। अब हम इसकी आँच हल्की कर देंगे। ठीक है, जब इसमें उबाल आ गया है, अब ये आराम से पकती रहेगी। अब इसका गिरने का कोई ख़तरा नहीं। जब तक उबाल ना आ जाए, आपको इस पर पूरी तवज्जो से इसको चलाते रहना है, और इसको देखते रहना है कि उबाल आ गया तो कढ़ी सारी गिर जाएगी। जैसे दूध गिर जाता है उबाल आता है, तो ऐसी कढ़ी गिर जाती है। ठीक है, अब इसको हम छोड़ देंगे। तकरीबन 45 मिनट के बाद ये तैयार होगी। ये देखें, ये बिल्कुल गाढ़ी हो गई है, और हर चीज़ इसके अंदर पिस गई है। यह बिल्कुल तैयार है। अब हम बनाएंगे पकोड़े। जी हाँ, अब हम पकोड़े बनाएंगे। देखिए, अब हम पकोड़े बना रहे हैं। जी हाँ, नॉर्मल पकोड़े रखने, ना बड़े ना छोटे। मैं इनको पानी में नहीं डालती हूँ, मैं डायरेक्ट कढ़ी में डालती हूँ। ये मुझे पानी ये वैसे ही नरम हो जाए। ये देखिए, हम पकोड़े बना रहे हैं। इसमें नॉर्मल आँच रखिए, ना ज़्यादा तेज़ है ना ज़्यादा हल्की है। और नॉर्मल पकोड़े बनाएंगे, ना ज़्यादा बड़े ना ज़्यादा छोटे।
ये देखिए कड़ी तैयार है बिल्कुल। अब हम इसमें पकौड़े डालेंगे। ये पकौड़े बन रहे हैं, ये निकाल के हम कड़ी में डालेंगे। ठीक है, और एक कड़क कड़क पकौड़े बने, ये बिल्कुल नरम हो जाएंगे जब कड़ी में डालेंगे हम। ये हमने इसको डायरेक्ट कड़ी में डाल दिया। भगा बिल्कुल तैयार हो गया, गुलाबी गुलाबी हो गया है सब कुछ। अब ये हम इसमें अब ये कड़ी बिल्कुल तैयार है। इसको हम चावल से खाएं या रोटी से खाएं, कड़ी तैयार है। आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करें।